चलिए सो जो अपना आज का डिस्कशन है दैट इज बेसिकली ऑन ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप इन गुड्स। गुड्स में ओनरशिप ट्रांसफर कब होती है, कैसे होती है, ये सब चीजों के बारे में हम डिस्कशन करेंगे। ठीक है, चलिए बच्चों। सो ना हेडिंग डाल लेंगे, सॉरी मैं डालता हूं। क्या हो रहा है यार? So transfer of ownership in goods. So ownership goods में ट्रांसफर कब होती है? When the ownership transfers। ठीक है, क्योंकि अपन सबको पता है कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल का एसेंशियल पार्ट क्या है? What is the essential part of contract of sale? Transfer of ownership। ठीक है, सो बच्चों देखिए जनरल रूल क्या है भैया, कब ओनरशिप ट्रांसफर होगी? ऑब्वियसली व्हेन पार्टीज इंटेंड टू ट्रांसफर। सो बच्चों व्हाट इज द जनरल रूल? व्हेन वुड द ओनरशिप बी ट्रांसफर्ड? व्हेन द पार्टीज इंटेंड टू ट्रांसफर। बच्चों अगर मैं दुकान में साबुन लेने जाऊं तो बच्चों क्या नहीं से मैं दुकान वाले से बोल दूंगा कि भाई देख एक काम कर, मैं साबुन के पैसे अभी दे देता हूं, मैं साबुन भी लेके जाता हूं, बट इसकी ओनरशिप मैं शाम को लूंगा। तो ओनरशिप मुझे कब मिलेगी? क्यों? क्योंकि मैंने और सेलर ने पहले ही डिसाइड किया हुआ है कि भाई ओनरशिप कब मिलनी चाहिए। तो कब मिलेगी ओनरशिप? शाम को। नाउ लेकिन सो जनरल रूल ये है कि ओनरशिप कब ट्रांसफर होती है? व्हेन द पार्टीज इंटेंड टू ट्रांसफर। लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है जब पार्टीज ने कुछ डिसाइड नहीं किया रिगार्डिंग व्हाट? व्हेन द पार्टीज हैव नॉट डिसाइडेड एनीथिंग रिगार्डिंग व्हाट बेटा? रिगार्डिंग ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप, देन प्रॉब्लम मे अराइज। बिकॉज यू नो व्हेन आई गो टू अ शॉप टू बाय समथिंग, मैंने और सेलर ने मिलकर कुछ डिसाइड कर लिया कि ओनरशिप इतने टाइम को ट्रांसफर हो जाएगी, इसका मतलब ओनरशिप इतने टाइम को ट्रांसफर हो जाएगी। So, the problem will arise। कब arise होगी? When parties have not decided anything regarding what beta? Regarding transfer of। सो इन दिस केस अगर पार्टीज ने कुछ डिसाइड नहीं किया तो सेल ऑफ गुड्स एक्ट सजेस्ट, ये सेल ऑफ गुड्स एक्ट विल अप्लाई। तो सेल ऑफ गुड्स एक्ट कब अप्लाई होगा? जब पार्टीज ने ओनरशिप के ट्रांसफर के विषय में कुछ भी डिसाइड नहीं किया तो सेल ऑफ गुड्स एक्ट लागू हो जाएगा। सो अब सेल ऑफ गुड्स एक्ट बताता है कि डिफरेंट काइंड्स ऑफ गुड्स में, एक मिनट, तो ये जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं ये कब एप्लीकेबल होगा बच्चों? ये जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं वो एप्लीकेबल कब होगा? व्हेन द पार्टीज हैव नॉट डिसाइडेड एनीथिंग। ठीक है, सो डिफरेंट काइंड ऑफ गुड्स में ओनरशिप डिफरेंट टाइम्स को जाएगी। सो इफ देर आर डिफरेंट काइंड्स ऑफ गुड्स, ओनरशिप कब ट्रांसफर होगी? अलग अलग टाइम पे होगी। लेकिन ये कब एप्लीकेबल होगा? व्हेन द पार्टीज हैव नॉट डिसाइडेड एनीथिंग, जब पार्टीज ने ओनरशिप ट्रांसफर करने के विषय में कुछ भी अग्री किया हुआ नहीं। इज एवरीवन विद मी? सो अब मैं अलग अलग टाइप के गुड्स की बात करता हूं। सबसे पहले कौन से गुड्स हैं? स्पेसिफिक गुड्स, जो कौन से स्टेट में है? व्हाट डू यू मीन बाय डिलीवरेबल स्टेट? नहीं, ऐसा स्टेट
जिस स्टेट में गुड्स अगर आ गया, जिस स्टेट में गुड्स अगर, तो बायर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो गुड्स को क्या करे, एक्सेप्ट करे. सो व्हाट डू यू मीन बाय डिलीवरेबल स्टेट? एक ऐसा स्टेट, मतलब इफ आई हैव ब्रॉट द गुड्स इनटू डिलीवरेबल स्टेट, अगर मैं गुड्स को कौन से स्टेट में लेके आ गया हूं, डिलीवरेबल स्टेट में अगर मैं गुड्स को लेके आ गया हूं, तो किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? बायर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है दैट ही हैज टू एक्सेप्ट द डिलीवरी. अगर वो एक्सेप्ट नहीं करता तो रिस्क उसका है. ठीक है, सो डिलीवरेबल. तो पहला कौन से गुड्स है जो कौन से स्टेट में है? दूसरा स्पेसिफिक गुड्स नॉट इन डिलीवरेबल स्टेट. specific goods in deliverable state, but something has to be done. किस लिए? For ascertainment of price. Specific goods तो हैं, डिलीवरेबल स्टेट में भी हैं, बट उन गुड्स के साथ ना कुछ करना है अपने को. उन गुड्स के साथ क्या करना है? वी हैव टू डू समथिंग विद दोज गुड्स. किस लिए कुछ करना है अपने को उन गुड्स के साथ? क्यों करना है? क्योंकि जब तक हम कुछ नहीं करेंगे तब तक उन गुड्स का प्राइस नहीं निकलेगा. जैसे बल्ब को टेस्ट करना होता है, उसका अगर सही प्राइस पता करना है तो उसको क्या करना होगा? टेस्ट करके उसके वॉट चेक करते हैं. जब आप क्या बोलते हैं, सूट्स एंड शर्टिंग्स खरीदते हैं, कपड़े कट पीस वाले कपड़े, तो जब तक वो मेजर करके क्या ना कर दे, कट ना कर दे, तब तक आपको प्राइस पता नहीं चलता. जब तक गोल्ड, सिल्वर, ये सब चीजों को जब तक क्या नहीं किया जाए, ये हो सकता है डिलीवरी. आई वॉन्ट टू बाय अ रिंग, गोल्ड रिंग खरीदना है मुझे, बिल्कुल खरीदी है, रखी है, पहन के भी देखिए परफेक्ट है, लेकिन जब तक क्या नहीं होगा, उसका वेट नहीं हुआ, तब तक आपको ओनरशिप ट्रांसफर. तो ऐसे गुड्स में स्पेसिफिक गुड्स हैं. स्पेसिफिक गुड्स मतलब यू हैव स्पेसिफाइड कि कौन से गुड्स आपको बाय करने हैं. उसके बाद नेक्स्ट अनअसर्टेन गुड्स, ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप इन विच गुड्स बच्चों. उसके बाद व्हेन गुड्स आर सोल्ड ऑन कैश और रिटर्न बेसिस. When goods are sold on cash or return basis. और दूसरा when goods are sold on what basis? एक और था ना, कौन सा? नहीं, वो तो क्या कैश और रिटर्न बेसिस. एक और है, राइट टू रिजर्वेशन. नहीं, एक और था, इसके अलावा एक और होगा. अनअसर्टेन गुड्स के पास कौन सा था? हाँ, सेल ऑन, व्हेन गुड्स आर सोल्ड ऑन सेल और अप्रूवल बेसिस. यस, दैट्स इट. तो पहले ध्यान दीजिए. और कौन सा है? रिजर्वेशन ऑफ राइट ऑफ डिस्पोजल. चलो, ये सारी चीजें. तो सबसे पहले कौन से गुड्स खरीदने के जा रहे हैं अपन? स्पेसिफिक गुड्स इन. सो डेयरी मिल्क का एक चॉकलेट खरीदने गए दुकान पे, स्पेसिफाई कर दिया कि डेयरी मिल्क का चॉकलेट खरीदना है. ओनरशिप कब ट्रांसफर हो जाएगी? व्हेन कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल इज मेड. जब क्या बना लिया आपने? When contract of sale is made. When contract of sale is made मतलब when contract of sale is made मतलब ऑफर से, ऑफर एक्सेप्टेंस. जब मैंने दुकानदार से कहा कि मुझे एक चॉकलेट चाहिए, दुकानदार ने मुझे बोला कि हाँ मैं चॉकलेट बेचूंगा, मैंने ऑफर दिया, उसने क्या कर लिया? मेरा ऑफर एक्सेप्ट कर लिया. दैट्स इट. डिलीवरी प्राइस वगैरह होता रहेगा, बट मेरा ऑफर उसने क्या कर लिया? एक्सेप्ट कर लिया. तो क्या हो गया?
हमारे बीच में कॉन्ट्रैक्ट हो गया, कंसिडरेशन तो है ही, दोनों को, मुझे चॉकलेट मिलेगा, उसको पैसा मिलेगा, लॉफुल पर्पस भी है, यस और नो? तो क्या हो गया हमारे बीच में? कॉन्ट्रैक्ट हो गया. व्हाट हैज टेकन प्लेस बिटवीन अस? अ कॉन्ट्रैक्ट हैज टेकन प्लेस. कहानी खत्म. जैसे ही मेरा ऑफर उसने क्या किया? एक्सेप्ट किया. मुझे क्या मिल गई? डेयरी मिल्क मिल गई. ठीक है भाई, ऐसे ही हो गया बस, और कुछ नहीं. अब ये मत बोलना कि सर आपके हाथ में चॉकलेट आया नहीं. नहीं. The moment contract, we have to go by this line only. If law has written this, then we have to go through this only. ठीक है, because law assumes, law क्या assume करता है कि obviously चॉकलेट आपके हाथ में आएगी. So as soon as the contract is made, क्या मिल गया आपको? What do you get? Ownership मिल जाती है. दूसरा, specific transfer of ownership in the goods. कौन से goods? Specific goods not in deliverable state. ओनरशिप कब ट्रांसफर होगी? डिलीवरेबल स्टेट में आ जाएंगे, प्लस बायर को नोटिस मिल जाएगा किस चीज का? कि गुड्स डिलीवरेबल स्टेट में आ चुके हैं. एग्जाम्पल, सॉरी, कैन समवन गिव मी एन एग्जाम्पल? मैं हमेशा दूध का एग्जाम्पल देता हूं कि मैं दुकान में गया 100 लीटर दूध खरीदने के लिए, और मैंने उसको कहा कि 100 लीटर दूध मुझे कैसे चाहिए? 1-1 लीटर के मुझे 100 बैग्स चाहिए. तो मेरे लिए डिलीवरेबल स्टेट क्या है? तो अनलेस 1 लीटर में 1-1 लीटर के वो 100 बैग नहीं है, तब तक मैं क्या गुड्स लेने वाला हूं? लेकिन जब मैंने उसको बोला ना कि मुझे दूध चाहिए, तो वो पूरा दूध रखा हुआ था 1 गैलन में. किस में रखा हुआ था? एक गैलन में रखा हुआ था. तो उसने बोला कि भाई साहब आप यहां बैठ जाओ 5 मिनट के लिए. अच्छा, कॉन्ट्रैक्ट हो गया क्या हमारा? कॉन्ट्रैक्ट तो हो गया ना सौम्या, कॉन्ट्रैक्ट हो गया ना. मैंने ऑफर दिया कि मुझे दूध खरीदना, उसने मेरा ऑफर क्या कर लिया? अगर गुड्स डिलीवरेबल स्टेट में होते तो ओनरशिप तुरंत मिल जाती, लेकिन यहां पे गुड्स डिलीवरेबल स्टेट में, तो बच्चों, तो उसने मेरे को बोला कि भाई साहब आप सामने बैठ जाइए. तो मैं सामने बैठ गया, और मेरे सामने उसने 80 दूध के बैग्स, 1-1 लीटर के बैग्स क्या कर दिए, और जैसे 20 बचे हुए बैग वो पैक कर रहा था, बच्चों, भूकंप आ गया, और वो 20 लीटर जो दूध है वो बह गया. मुझे बताइए, हु विल बेयर द लॉस फॉर एंटायर 100 लीटर्स? नहीं. 80 लीटर की ओनरशिप मुझे ट्रांसफर हो चुकी थी. क्यों ट्रांसफर हो चुकी थी? क्योंकि वो 80 लीटर जो गुड्स था वो क्या हो गया था? डिलीवरेबल स्टेट में आ चुका था. मतलब वो स्पेसिफिक गुड्स इन डिलीवरेबल स्टेट था, तो उसकी ओनरशिप तो मेरे को, और कॉन्ट्रैक्ट तो पहले ही हो गया था, तो स्पेसिफिक गुड्स इन डिलीवरेबल स्टेट था, ओनरशिप इमीडिएटली मिल गई. नंबर 1. दूसरा, मुझे पता भी चल गया था ना 80 बैग्स पैक हो गए. क्या ये मुझे पता था? क्योंकि ये सारा कर्म कहां पे हो रहा था? आपकी आंखों के सामने, मेरी आंखों के सामने. तो 20, लेकिन 20 हो सकता है पैक ही नहीं हुए हो, या फिर पैक हुए हो तो मुझे इसकी जानकारी नहीं थी, तो उसकी ओनरशिप मुझे नहीं मिलने वाली. इज दैट क्लियर? तो स्पेसिफिक गुड्स डिलीवरेबल स्टेट में ओनर नहीं है, ओनरशिप कब ट्रांसफर होगी? पहला, गुड्स डिलीवरेबल स्टेट में होने चाहिए, और दूसरा, बायर को पता होना चाहिए कि गुड्स डिलीवरेबल स्टेट में आ चुके हैं. तीसरा, स्पेसिफिक गुड्स जो डिलीवरेबल स्टेट में है, बट समथिंग हैज टू बी डन. फॉर व्हाट? बट कुछ तो करने का है. किस लिए? उन गुड्स का प्राइस असर्टेन करने के लिए समथिंग हैज टू बी डन. बताइए. वेरी नाइस प्राची. तो स्वीट्स भी है, डब्बे में भी है, डब्बे में भी रखा है स्वीट, और यू आस्क्ड फॉर 1 kg. तो गुड्स भी रेडी है, कॉन्ट्रैक्ट तो हो गया. मैंने बोला स्वीट्स खरीदना, उसने बोला हाँ. उसने बोला 25 रुपए किलो, मैंने बोला ठीक है. तो कॉन्ट्रैक्ट हो गया ना हमारा, प्राइस वाइस सब फिक्स हो गया. उसके बाद वो डब्बा मैंने लिया, मैं जाने लगा. वो डब्बा मैंने लिया और मैं जाने लगा. क्या मैं ओनर बना हूं गुड्स का? नहीं. अनलेस तो स्पेसिफिक गुड्स है, डिलीवरेबल स्टेट में भी है,
बट ओनरशिप ट्रांसफर नहीं हो सकती जब तक कुछ ना कर लिया जाए प्राइस को पता लगाने के लिए। प्राइस को पता करने के लिए क्या लगाते हैं? वेट करते हैं उसको। सो हिल वे सेम गोल्ड का भी है। सो अनलेस, तो ओनरशिप कब तक नहीं आएगी? जैसे पैंट का पीस, आपको रेमंड का एक बढ़िया पैंट पसंद आया, यू लाइक दैट पैंट ऑफ रेमंड, बट क्या हो गया बच्चों? आपको ओनरशिप इमीडिएटली मिलेगी। पैंट मतलब रेमंड के पैंट का कपड़ा आपको पसंद है, बट ओनरशिप आपको नहीं मिलेगी। कब तक नहीं मिलेगी? जब तक वो रेमंड का पैंट क्या नहीं होता? कट नहीं होता। कट होने के बाद मेजर नहीं होता, तब तक आपको ओनरशिप नहीं मिलेगी। पैसा, अब मैं बता रहा हूं, पेमेंट ऑफ मनी वो बाद में एडजस्ट हो सकता है, कैश क्रेडिट सेल भी हो सकता है। सो कब होगा ओनरशिप ट्रांसफर? बल्ब है, फिलिप्स का एलईडी है, तुमको बहुत पसंद आया, एकदम बढ़िया, लेके आना है, लेकिन तुम जैसे ही निकालोगे वैसे ही लेके आओगे, ओनरशिप नहीं मिलेगी जब तक उसको तुम क्या ना कर लो, टेस्ट ना कर। इज दैट क्लियर? तो कब तक? स्पेसिफिक गुड्स भी है, डिलीवरेबल स्टेट में भी है, बट वो समथिंग जब तक नहीं होता, क्या नहीं होता? टिल द टाइम समथिंग इज डन, ओनरशिप इज not transferred. Next, transfer of ownership in which goods? Unascertained goods. Now what unascertained goods are? मैं दुकान के अंदर गया, मुझे एक टीवी खरीदनी थी। आई सॉ सो मेनी टेलीविजन्स फॉर हैंगिंग इन द शॉप। हैंगिंग सही वर्ड है ना? लटकी तो होती है वो इतने बड़ी जगह पे, वो सारी टीवी इतनी सारी, सब डिस्प्ले बोल सकते हो। एनीवे, सो बहुत सारी टीवियां क्या थी, दे वर ऑन डिस्प्ले। ठीक है, इट सीम टू मी दैट दे वर हैंगिंग, बट देन आई रियलाइज नो, दे वर नॉट हैंगिंग, दे वर डिस्प्लेड। एंड देन आई गॉट कंफ्यूज्ड Which television to be bought? अब मेरे घर का टीवी सच में बहुत हालत खराब हो गया। ऐसा चलता है, ये टेलीविजन है, आधा नीचे का पूरा ब्लैक ब्लैक रहता है और ऊपर का पूरा वाइट वाइट रहता है। इतना बढ़िया, अपनी पता नहीं उसका पिक्चर ट्यूब खराब हो गया। मैंने भी सपना लिया है कि 2 लाख रुपए का टीवी लूंगा, अगली बार लूंगा तो, नहीं तो लूंगा ही नहीं। तो इसलिए जैसा टीवी है वैसे ही चल रहा है। अब टीवी लूंगा तो तुम लोग की जो भाभी है वो मेरे पिछवाड़े पे आग लगा देगी, तो इसलिए मैं भी कसम खा के रखूंगी वही टीवी रहेगा। उसको रिपेयर करवाने वाला, और टीवी रिपेयर करवाना इज वेरी चैलेंजिंग टास्क। यू नीड टू कैरी द टेलीविजन, अपने ऊपर लगाना पड़ता है, लिफ्ट में जाना पड़ता है, एंड इट्स वेरी चैलेंजिंग टास्क। मुझे पता है, मेरे को अपनी वाइफ के ऊपर पूरा ट्रस्ट है कि वो कभी ऐसा नहीं करेगी। सो 2 लाख रुपए का टेलीविजन ही लूंगा मैंने पसंद भी कर लिया है बच्चों। इतना बड़ा है और ऐसे कर्व है, एंड आई लाइक कर्व्स। तो इतना बड़ा ऐसे कर्व है और बढ़िया ऐसे, लेकिन हमारा हॉल बहुत छोटा है, 2 कदम चलो हॉल खत्म, तो फिर आंख वाँख खराब होगी। ठीक है, नहीं देखेंगे, बट देखेंगे तो कम से कम टीवी देख के तो फील करें कि बहुत रईस है। एनीवे बच्चों, ठीक है, सो आएगी, मेरे ख्याल से 2-3 साल लगेगा, बट इट विल कम। तो 2-3 साल में हम ऐसी ही टीवी देखेंगे। तुम्हारा कोई वीडियो तो इधर नीचे ब्लैक और ऊपर व्हाइट। तो मुझे ध्यान से देखिए, और पैसे अलग बच रहे हैं। टाटा स्काई का रिचार्ज नहीं होगा तो 2 साल में 9,000 तो आप वहां से बचा लोगे। तो मुझे ध्यान से देखिए, सो व्हेन द गुड्स आर सोल्ड ऑन व्हाट बेसिस? सॉरी, अनसर्टेन गुड्स। तो टीवी खरीदने में गया, और मैं जाके आया बच्चों टाटा स्काई। आप सबको पता है मैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन बहुत मानता हूं। तो जो टेलीविजन मुझे खरीदना है, मैं उसको टच करके आया, फील करके आया कि मेरा ही चाहिए, तो मेरे पास आएगा बेटा। वो टाटा स्काई वाला बोल रहा है, एक्सक्यूज मी, थोड़ा दूर। मैंने बोला, साहब चोर नहीं हूं, सोने का चेन पहनता हूं, देखो पूरे 10 ग्राम का है। तो बोलता, दूर दूर दूर। बहुत इंसल्टिंग फील हुआ बच्चों मेरे को, लेकिन समझ में नहीं है कौन सी टीवी खरीदनी है, पता नहीं है। तो पूरी टीवी मेरे लिए क्या है? अनसर्टेन गुड्स। क्या करेंगे पहले निकल? अनसर्टेन को ओनरशिप लेना है ना, तो उसको पहले क्या बनाएंगे? असर्टेन गुड्स क्या होते हैं?
साइड में रख देना, याद है आपको? तो पहला हो गया क्या करना है उसको, अनअसर्टेन को क्या बनाना, असर्टेन बनाना। अब असर्टेन बनाने के बाद क्या करना है, डिलीवरेबल स्टेट से अच्छा मैं एक और चीज, उसको एक अच्छा वर्ड यूज किया गया अपने बुक में, अनकंडीशनल एप्रोप्रिएशन। व्हाट इज द एप्रोप्रिएशन? एप्रोप्रिएशन का मतलब होता है अलॉटमेंट। एप्रोप्रिएशन का मतलब क्या होता है, एलोकेट कर देना। तो दो चीजें, अगर अनसर्टेन गुड्स में आपको ओनरशिप चाहिए, दो चीज होनी चाहिए। पहला, गुड्स को क्या कर लो, अच्छा असर्टेन कैसे करोगे? असर्टेन कब होता है, साइड में कब रखते हो? क्या तू टीवी रखी मैं उठा के साइड में रख दूं, मेरे पिटाई करके मारेगा वो मेरे को? हाँ वेरी नाइस। आपको पहले कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल होने के बाद आप आइडेंटिफाई कर दो, पहले आप 2 लाख रुपए जाके पे करो, उसके बाद आप क्या करोगे, उसको बल्क से उसको क्या कर देना। अब साइड में रखने के बाद तुम क्या करोगे, बल्क से अलग कर दिया तो असर्टेन हो गया। अब सेकंड स्टेप क्या होगा, उस गुड्स को क्या करना, यूज करना फॉर परफॉर्मेंस ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट। कॉन्ट्रैक्ट तो हो गया ना तुम्हारा। अब अनकंडीशनल एप्रोप्रिएशन मतलब अनकंडीशनल अलॉटमेंट, मतलब उस टीवी को उठा के मैं नेक्स्ट स्टेप लूंगा। सर्टेनमेंट के बाद क्या करूंगा, मैं उसको लेके जाऊंगा ना, तो वहां से मैं अलग करूंगा, वहां से मैं अलग नहीं, या फिर शोरूम से बाहर निकालूंगा। तो ये काम किसको करना है, अनकंडीशनल एप्रोप्रिएशन बाहर कर सकता है, किसकी परमिशन लेके, या फिर सेलर कर सकता है किसकी परमिशन। तो जैसे दोनों में से, तो पहला स्टेप है अनसर्टेन गुड्स को क्या बनाना। अब बेसिकली असर्टेन हो जाता है तो ही सफिशिएंट है, तो इसका मतलब तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट हो गया। लेकिन असर्टेनमेंट के बाद एक और चीज बोला है, मतलब असर्टेन के बाद भी फिक्स नहीं है कि तुम वही खरीदोगे। समझ में आ रहा है? क्योंकि गुड्स अनसर्टेन थे ना, तो भले ही तुमने गुड्स खरीद लिए, सब कर लिया, क्योंकि जब मैं कहूं असर्टेन गुड्स मतलब वो स्पेसिफाई हो चुका है, लेकिन फिर भी जिसने लॉ लिखा है वो श्योर नहीं था कि चला असर्टेन करने के बाद भी ये वापस ये यही लेके जाएगा। तो उसने क्या बोला, असर्टेन करने के बाद तू उसको बाहर निकाल, उसको अप्रोप्रिएट कर, उसको अपने आप को क्या कर, एलोकेट कर, अलग कर ले, तो उसको लेके जा। तो लेना किसको, बायर लेके जाएगा किसका परमिशन लेके, या फिर सेलर लेके जाएगा किसका परमिशन लेके। और जैसे ये अनकंडीशनल एप्रोप्रिएशन क्या होता है, खत्म होता है, वैसे ही ओनरशिप क्या हो जाती है। इज दैट क्लियर? तो जैसे ये अनकंडीशनल एप्रोप्रिएशन खत्म होगा, वैसे ही ओनरशिप क्या हो जाएगी, ट्रांसफर। किसको, फ्रॉम सेलर टू बायर। इज दैट क्लियर टू एवरीवन? चलिए आगे बढ़ जाएंगे। नेक्स्ट कौन से गुड्स हैं, नेक्स्ट कौन से गुड्स हैं? नहीं, व्हेन गुड्स आर सोल्ड ऑन कैश और रिटर्न बेसिस। कैश और रिटर्न बेसिस मतलब ओनरशिप एक ही शर्त पे तुमको ट्रांसफर होगी, जब आप क्या दोगे, कैश दोगे, चाहे गुड्स कोई भी हो। ओनरशिप कब ट्रांसफर होगी? सो अगर मैं स्वप्निल को ये बॉटल बेच रहा हूं, कौन से किस आधार पे बेच रहा हूं, सेल फॉर कैश ओनली और रिटर्न, तो व्हेन वुड द ओनरशिप बी ट्रांसफर्ड टू हिम? सिर्फ और सिर्फ जब ये मुझे क्या पे करे, कैश पे करे। इज दैट क्लियर? नेक्स्ट क्या है, सॉरी व्हेन द गुड्स आर सोल्ड ऑन व्हाट बेटा, क्या हो गया जिया, कोई डाउट है क्या? मुझे लगा कोई डाउट है, पूछो आता है मेरे को, नहीं आ रहा है। ओके, सेल फॉर व्हेन द गुड्स आर सोल्ड ऑन सेल और अप्रूवल बेसिस। सेल और अप्रूवल बेसिस बच्चों, बेसिकली अमेजॉन के जितने भी कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं वो लगभग यही होते हैं, ठीक है, सेल और अप्रूवल बेसिस। सो बेसिकली मतलब सेल कब फाइनल होगी, देखो नाम में ही है, सेल कब फाइनल होगी, जब बायर क्या कर दे, सेल को अप्रूव कर दे। बायर क्या कर दे, सेल को। और ये सेल कब होती है, जब दोनों अलग अलग होते हैं, दोनों साथ में होते हैं, बायर अलग होता है और सेलर अलग होता है। अबे साथ में होंगे तो फिर तो तुरंत ओनरशिप ट्रांसफर हो जाएगी ना। सेल ऑन अप्रूवल बेसिस मतलब तुम बायर का लोकेशन कुछ और रहेगा, सेलर का लोकेशन कुछ और रहेगा, और सेलर गुड्स डिलीवर करेगा, किसको डिलीवर करेगा, सेलर जो है वो गुड्स क्या करेगा, डिलीवर करेगा, किसको डिलीवर करेगा, बायर को। सो इन दिस केस the ownership will be transferred
एक बार मैं टीवी देख रहा था और उस समय बच्चों में बहुत मोटा था, 89 kg। किसी ने मेरी पुरानी फोटोज देखी है क्या? कभी स्टॉक करना मुझे फेसबुक पे। ऐसा था बच्चों, बहुत मोटा था। कई बार बताया मैंने एग्जाम्पल देके, गाल की यहाँ पे मेरे इतना मांस था कि आप आराम से ऐसे गाय को खिलाते ना, आप ऐसे खिला सकते थे। ठीक है, मेरी जो खास दोस्त थी वो मुझे ऐसे ही प्यार करती थी। अच्छा अच्छा मम्मा रोटी डालना है इसके ऊपर, ओके गाय को। तो ध्यान देखिए, तो बच्चों क्या हुआ, मैं एक दिन टीवी देख रहा था और बच्चे उस समय वेट मेरा बहुत बढ़ गया था बच्चों, बहुत ज्यादा। और ना जिस लड़की के पीछे था मैं उस समय, वो एकदम दुबली थी, ऐसे फूका तो उड़ जाएगी ऐसी थी। 2011 की बात कर रहा हूं मैं। तो उदास रहता था बच्चों। ठीक है, सामने वाली लड़की की भी अपने को बहुत प्यार करती थी, वो बिल्कुल डिस्क्रिमिनेट नहीं करती थी। प्यार मतलब अब पता नहीं भाई समझ के जैसा भी था, लेकिन अपन ने सोचा कि अपने को इसके लायक तो बनने का है। तो अच्छा फिर अपन टीवी देख रहे थे। एक दिन नींद नहीं आ रहा था, रात को 12-1 बजे आके टीवी खोल लिया। तो उसमें एक फॉरेनर आया और वो बोलता है, दोस्तों क्या आप अपने मोटापे से परेशान हैं? मैंने बोला, क्या आप अपनी जिंदगी में बदलाव चाहना चाहते हैं? क्या लोग आपको देख के अपना मुंह मोड़ लेते हैं? क्या लोग आपको चिढ़ाते हैं कि आप बड़े गंदे और भद्दे दिखते हैं? अच्छा, उनका मुंह अलग रहता है, आवाज अलग निकलती है। क्या लोग आपको गंदे और भद्दे दिखते हैं? यस यस यस। तो आज ही आपके सामने आ गया टीवीसी का जलजीरा, मतलब कोई तो होगा, टीवीसी का एबीसी दवाई, और ये दवाई इतना शक्तिशाली दवाई है कि आपका मोटापा तुरंत गायब कर देगा। लोग आपको पहले बोल के जो काफी मजाक उड़ाते थे वो सब आपके दोस्त बन जाएंगे, और ये दवाई का असरदार इतना है कि चमत्कार ही चमत्कार होंगे आपकी जिंदगी में। जो लोग पहले आपकी बेइज्जती करते थे, मैं क्या बताऊं, मैं बहुत परेशान था। और आइए कुछ अनुभव लेते हैं अपने ग्राहकों का। तो मैंने जब से ये प्रोडक्ट यूज किया, पहले मैं बहुत परेशान थी, मैं बहुत उदास हो गई थी, मुझे लगता था कि मेरी जिंदगी खराब हो जाएगी, मेरे पति मुझे भाव भी नहीं देते थे और मैं उदास हो गए थे। और मेरी सास ने मुझे बहुत पटक पटक के धोया था, लोग मुझे गड्ढा बोलते थे, मैं परेशान हो गई थी। लेकिन जब से मेरी लाइफ में ये आया है दोस्तों, मैं बड़ी स्लिम हो गई। फिर वो अपना पुराना पैंट लाके अब बच्चों मैंने वो देखा, यार ये तो खतरनाक चीज है। अब उस समय अमेजोन वगैरह नहीं था, और अभी अगर आप इस दवाई को ऑर्डर करते तो आपको 2,800 रुपए। फिर वो जैसे ही 2,800 बोला, फिर तुरंत पीछे से कोई आंटी आ गई, सारे ऑर्डर वीपीपी के थ्रू भेजे जाएंगे, जल्दी से अपना ऑर्डर कीजिए और अभी वेट मत कीजिए और तुरंत ही ऑर्डर, और तुरंत अगर आपने ऑर्डर किया तो एक के साथ एक फ्री, तुरंत तुरंत तुरंत। मैं इसी रात को फोन लगा दिया, तर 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 तर। अरे गेटिंग माई पॉइंट बच्चों? लेजी चैप, एक्सरसाइज करना नहीं है, खाना पेल के है बच्चों। So this was the time, 89 kg। ठीक है, एंड बच्चों देन आई गॉट टू नो कि व्हाट दिस सेल ऑन आवर। तो फिर वो भाई साहब 4 दिन में आए डिलीवरी लेके। इतनी छोटी सी डब्बी थी, वो झंडू बम नहीं आता था बचपन में कांच वाला, इतनी छोटी सी डब्बी थी, कुछ 18 या 19 दवाइयां थी बच्चों। तो आया मेरे घर पे। अब बच्चों अभी तुम लोग, यू मस्ट बी वेरी फेमिलियर विद delivery, cash on delivery, home delivery, but that time it was quite unusual for us. You know, when I ordered, I was not even sure that they will be delivering me that particular product. वो आ गया घर पे। तो अब बच्चों सेल ऑन अप्रूव, तो वो सेल कौन सा था? सेल ऑन अप्रूवल बेसिस। ओनरशिप कब ट्रांसफर होगी? नंबर 1, when buyer accepts the goods and informs the seller that he has accepted the goods। तो सबसे पहले देखना, जब भी आपके यहाँ कैश ऑन डिलीवरी आता है वो हमेशा आपसे साइन करवाता है। साइन करवाता है मतलब यू आर एक्नॉलेजिंग दैट यू हैव इन्फॉर्म द, यू हैव एक्सेप्टेड द, एंड द मोमेंट यू एक्सेप्ट द गुड्स आपको क्या ट्रांसफर होती है? ओनरशिप। नंबर 2, अच्छा क्या तुमको क्या लगता है मेरा दवाई से हुआ क्या मोटापा कम? 89 पे लेना शुरू किया था, 89.3 हो गया। आई कैन, वो टाइम ऐसा खतरनाक था बच्चों, रोज मोटापा बढ़ता था। मेरी एक आंटी थी, तो वो आंटी के घर जाता था मैं, मतलब एक आंटी ने मुझे अपना बेटा माना था,
एंड शी वॉज अ मारवाड़ी आंटी, और उस समय हमारे खाने पीने का कोई ठिकाना नहीं था, शादी वादी हुई नहीं थी। तो वो आंटी मुझे इतना प्यार करने की कि मैं क्या बताऊं, उसको लगता था मैं ही उसका बेटा हूं। ठीक है, बहुत प्यार करने की। और उसके उनके पति थे, उनके अंकल, तो वो दोनों मुझे अपना बेटा मानते थे। उनको पता नहीं मेरे अंदर अपना बेटा दिख गया था। अपना 4 साल खाना रहा हुआ बच्चों फ्री में, 4 साल खाना खिलाया उन्होंने मुझे। हाँ, मैंने भी आंटी को बहुत सारे गिफ्ट दिए, बट और बच्चों इतने प्यार से खिलाना, मतलब कई बार तो मुझे लगता था कि साला मेरी मम्मी भी इतना प्यार नहीं करती मेरे को। ऐसे बच्चों, मैं बोलूं मेरे को आलू का पराठा खाना है तो आलू का पराठा। उनका बेटा मेरा स्टूडेंट था, लेकिन पता नहीं वो फिर अपने बेटे को भाव भी नहीं देती, बेटे को बोलती भाग दुकानदार है भाई। तो बच्चों पता नहीं क्या जादू हो गया, और वेट तो ऐसा भड़म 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 डम डम डम। फिर बच्चों एनीवे 1 आध साल तक तो रहा बच्चों 89। फिर वो बंदी ने मेरे को छोड़ दिया बच्चों, बहुत टूट गया था, दारू वारू पिया भयंकर। अरे मजाक कर रहा हूं बाबा, 300 रुपए की आती है, घर आ गया वापस, दुकान गया था लेने के लिए। तो फिर बच्चों, फिर मैंने बोला कि अब मैं दुनिया को दिखा दूंगा। सीधे 26,000 रुपए की ट्रेडमिल खरीद के लाया घर पे, ट्रेडमिल लेके आया। और वहां से जो मैंने 89 से रन करना स्टार्ट किया बच्चों, मैं 74 पे आया, बट इट टुक मी ऑलमोस्ट 3 इयर्स। और एक बार हॉस्पिटल में एडमिट हो गया था आईसीयू में, वीकनेस के चलते। मरते मरते बच्चा भाई खाना ही नहीं खाता था शाम को, दिन भर फटियाल लेक्चर लेता था, शाम को जाता था सिर्फ खाकरा खाता था 2 ठो। और खाकरे में जितना कचरा होता है ना, टमाटर डाल देने का, प्याज डाल देने का, तो एक भेल टाइप का बना के खा लेता था। सीधे हॉस्पिटल लेक्चर ले रहा था, और लेक्चर लेते लेते चक्कर खा के गिरा बच्चों, खटाक से हॉस्पिटल में एडमिट। फिर वो 2-3 दिन रहा, आईसीयू में डाल दिया मेरे को रात को ही। और रात को एक बुड्ढा टपक गया आईसीयू में, मेरी ऐसी फटी बेटा दुष्यंत अब तू भी जाएगा। अरे ऐसी फटी बच्चों मेरी, पूरे आईसीयू में अकेला बच्चों, एक ऑलरेडी आउट हो गया। और फिर वो 2-3 बुड्ढे और थे बच्चों, वो चिल्ला रहे थे, उनका वो सांस वास को ऐसे ऐसे वाला मशीन होता है बच्चों। मैं बस वो मशीन ही देख रहा था, मेरे को लगा था वीडियो गेम चल रहा है। वो कभी ऐसे ऐसे होता है, फिर वो स्ट्रेट होता, फिर ऐसे। वो 89-90 ईयर्स के अंकल लोग थे बच्चों। मैं क्या बताऊं बच्चों ऐसा कमजोरी था ना, मतलब मेरे को सुसु भी करने के लिए मैं उठ नहीं पा रहा था। और सालों ने मेरे आईसीयू में 3 नर्स छोड़ दिया, मैं उनको कैसे बोलूं आंटी मेरे को उठा के सुसु करा दो, ऐसा हालत था बच्चों। फिर रात को आती है डायबिटीज चेक करने के लिए, मेरी फटी, मैंने बोला साला डायबिटीज तो नहीं हो गई है। वो डायबिटीज चेक की, रात को 3 बजे डायबिटीज चेक करी मेरा। नींद हॉस्पिटल में आने वाला है, जब तुमको पता है तुम्हारे अगल बगल जितने हैं कल उतने नहीं रहेंगे। फिर डायबिटीज चेक करके गई, अब डायबिटीज चेक करके गई, अब मेरी फटी है। मैंने डायबिटीज तो नहीं है बच्चों, ऐसा होता है ना, माइंड बहुत पावरफुल है। उस समय जब तुम्हारी नेगेटिविटी होती है तो मेरे को लगता है हाँ यार, तो डायबिटीज के सिम्टम, तो मैंने डायबिटीज सिम्टम चेक किए गूगल पे, तो देखा यू फील अनईजी। मैंने बोला यस, आपका वेट एकदम अचानक से या तो कम हुआ है एकदम बढ़ा। मैंने बोला हाँ कम हुआ है, लेकिन ये अचानक से नहीं, मुझे 3 साल लगे थे कम करने में, मतलब। लेकिन उस समय तो सब लग रहा था हाँ कम हुआ है। आपकी बॉडी में अलग अलग जगह पे ब्लैक कलर के मार्क्स हो रहे हैं। मैंने हाँ वो पिंपल होते हैं, उसके बाद उसके दाग रह जाते हैं। भूख नहीं लगती, भूख तो मेरे को जानवरों टाइप लगती थी बच्चों, लेकिन मैं ऐसा कंट्रोल करके रखा हुआ था ना डाइट के चक्कर में। मैंने हाँ भूख नहीं लगती इसलिए कम खा रहा हूं, मेरा मन मान गया हाँ भूख नहीं लगती, मैं तो कम खा ही रहा हूं ना अगर भूख लगी। फिर वो मैडम आई, चेक किया, उसके बाद ब्लड लेके गई, उसके बाद थोड़ी देर के बाद 2 घंटे बाद आती है। मैंने बोला मैडम क्या हुआ, डायबिटीज है क्या आप इतना परेशान करते हैं, नेगेटिव है। मैंने बोला नेगेटिव है, अपना आदत है पॉजिटिव सुनने का ना। मैंने बोला नेगेटिव है मैम। अरे नहीं है आपको डायबिटीज। उधर एक अंकल चालू हो गया था। फिर वो 4-5 लोग साले वो वहां बैठे थे, वो आईसीयू में, वो लोग आके वो आराम से बच्चों नर्स वर्स लोग आराम से बात करती हैं, वो अपने मस्त बात करती हैं, क्या मेरी सास तो बड़ा परेशान करती है, मैं धोएगी मैं इसको। फिर उधर से वो बुढ़ा ऐसा करने लगा, तो बच्चों वो लेके आए वो 2 मशीन, वो पिक्चर में दिखाते हैं ना बच्चों, उसको वो बुढ़ा का बॉडी ऐसे ऊपर, और तुम्हारा सर बच्चों मेरा वो फोटो है बच्चों, जब मेरे को आईसीयू में एडमिट किया था तो मेरा फोटो कैसा बच्चों, मैं एकदम ऐसा दिख रहा हूँ ना, मैं क्या बताऊं बच्चों मैं क्या बोलूं, मेरी हालत ऐसी खराब हो गई ना बच्चों। मैं इतना
खराब हालत में नहीं गया था हॉस्पिटल, वहां का एक रात जो मुझे कहा आईसीयू में डाल दिया बच्चों, और जबकि ऐसा कुछ था नहीं बच्चों, थोड़ा तो कमजोरी तक 2-3 ग्लूकोज चढ़ा देते ठीक हो जाता। उन लोगों ने पता नहीं क्या सीरियस, ऐसा कुछ खराब, लुटेरा हॉस्पिटल था, बहुत अच्छा हॉस्पिटल था। तो बच्चों उस दिन से मैंने कसम खाई कि भाई डाइट वाइट के चक्कर में ज्यादा अपनी जिंदगी बर्बाद करने का नहीं, मतलब डाइट लेनी चाहिए बच्चों, सबको डाइट करना चाहिए, बट आई बिलीव डाइट ईटिंग शुड बी रिप्लेस्ड बाय गुड ईटिंग। बच्चों टेक गुड अमाउंट ऑफ प्रोटीन, गुड कार्बोहाइड्रेट सब लो यार, क्या है। तो जो ऐसी हालत थी, फिर नेक्स्ट डे, हाँ फिर रात को एक और आदमी आ गया, रात को 4 बजे से सुबह 4 बजे एक और आदमी एकदम आनंद फानंद में एडमिट करने के लिए आया, एक्सीडेंट का केस था बच्चों। मैं तो उस दिन मर ही गया था, पैर वैर में चोट लगी थी बच्चों। फिर बच्चों मैं तुरंत बिस्तर के पीछे गया, अपना मुंह मैंने ऐसे किया, कान में डाली ऐसी, लिटरली ऐसी उंगली डाली, और बच्चों नींद नहीं आती, मतलब इतनी नींद आ रही थी मेरे को, मैं क्या बताऊं। लेकिन मेरे को लग रहा था बस आज रात को मेरा भी काम हो जाने वाला है, क्या रात को दुष्यंत अपना भी बहुत हो गया बच्चों। मैं भगवान को याद कर लिया, पूरे कर्म याद किए मैंने, अपनी मम्मी को कितना परेशान किया है, बहुत परेशान किया मम्मी को, तो मैंने सब भगवान से माफी मांगी। और मेरे मम्मी पापा को पता ही नहीं है ना ये। अब मेरा भाई हॉस्पिटल में सोने आया था मेरे साथ, अब आईसीयू में था, वो साला वहां बैठ के अपनी गर्लफ्रेंड से बात कर रहा रात भर। भाई क्या बच्चों, कभी भी ऐसा डाइट वाइट मत करना। मैं इनकम लेना चाहता था कि मैं सामने वाले को दिखाना चाहता था कि मैं पतला हो सकता हूं, और लग गई बच्चों। ठीक है, सो बच्चों दूसरा केस क्या है, आपके पास अमेजोन वाला डिलीवरी लेके आया, आप एक्सेप्ट करके दे दिया तो भी आपको ओनरशिप मिल गई। दूसरा केस, अमेजोन वाला आपको डिलीवरी लेके आया, आप गए अंदर, आपने ट्राई किया। पहले आपको पता है ना अमेजोन में ये होता था, आप गुड्स लेते थे, अंदर ट्राई करते थे, अगर आपको नहीं जमा तो आप तुरंत वापस कर देते उसी आदमी को। अमेजोन में पहले ऐसा होता था शुरू में, जब एकदम शुरू में लॉन्च हुआ था, तो मैंने अमेजोन का वो लिया, कपड़ा लिया, मैंने बोला भैया 1 मिनट रुकना, उसने बोला साइन कर दो, मैंने भैया आता हूं, दरवाजा बंद किया, ट्राई किया, टी शर्ट डाला, क्या लग रहा है दुष्यंत, और वहीं से मैं सीधे नीचे कूदा, बिल्डिंग के नीचे, कार उठाई और घूमने चला गया। सो जब मैंने क्या किया, जब बायर ने गुड्स को क्या किया, अपने पास क्या किया, रिटेन किया, कितने टाइम तक, बियॉन्ड रीजनेबल टाइम। अब उस केस में तो वो सामने ही खड़ा था ना, अगर हाँ नॉर्मल केस में जैसे अमेजोन में रिटर्न 7 डेज का होता है, तो व्हाट इज द रीजनेबल टाइम। आपने सेलर को ये नहीं बताया कि आपने गुड्स क्या कर लिए, आपने सेलर को ये नहीं बताया कि आपने गुड्स क्या कर लिए, एक्सेप्ट कर लिए, लेकिन आपने गुड्स को अपने पास रखा है, कब तक रखा है, बियॉन्ड, नहीं रीजनेबल टाइम तक नहीं, बियॉन्ड रीजनेबल टाइम, रीजनेबल टाइम से भी ज्यादा। तो बच्चों इस केस में सेलर क्या मान लेगा कि आपने गुड्स क्या कर लिए, एक्सेप्ट कर लिए। दूसरा, तीसरा, तो पहला क्या था, आपने लिख के दे दिया कि यस आई एक्सेप्ट। दूसरा क्या था, गुड्स आपने अपने पास रीजनेबल टाइम तक, रीजनेबल टाइम से ज्यादा रखे, किसको बिना बताए, क्या बिना बताए कि आपने गुड्स क्या किए हैं, एक्सेप्ट किए या फिर रिजेक्ट किए। रिजेक्ट किए तो भी कोई दिक्कत नहीं, वापस कर दो। तीसरा, व्हेन द बायर डज समथिंग, which is what beta, when buyer does something which is against the interest of the seller, when the buyer does something which is against the interest of the seller, म्हणजे सेलर के इंटरेस्ट मतलब राइट्स के खिलाफ है। सो टी शर्ट आया, मैंने दरवाजा बंद किया, और अंदर मेरा दोस्त बैठा हुआ था, मैंने बोला भाई टी शर्ट कैसी लग रही है, वो बोलता अच्छी है। उसने बोला, मेरे से पूछा कितने में ली है, मैंने बोला 600 में। बोले यार इसका रेट अमेजोन में तो 900 का हो गया अभी, तो मैंने बोला 800 में ले ली मेरे से। तो मैंने क्या किया, वो टी शर्ट मैंने सेल कर दी, या फिर प्लेज कर दी। प्लेज कर दी मतलब गिरवी रख दी। मैंने वो टी शर्ट, मेरे को पैसों की जरूरत थी, मैंने किसी को गिरवी रख दी, अपने दोस्त को, और उससे मैंने 500 रुपए का क्या ले लिया, लोन ले लिया। और उसको क्या कहा कि तुम्हारी टी शर्ट, उसने क्या कहा मेरे से कि तुम्हारी, वो मेरी टी शर्ट वापस कब करेगा, वो मेरी टी शर्ट वापस कब करेगा, जब मैं उसका लोन क्या कर दूंगा, रिपे कर दूंगा। मतलब अरे मैंने क्या किया बायर ने गुड्स एक्सेप्ट किया, एक्सेप्ट करने के बाद बायर ने या तो गुड्स को क्या कर दिया, या फिर क्या कर दिया,
अच्छा सेल करना है या प्लेज करना है, किसका राइट है? कोई और कर सकता है या सिर्फ ओनर ही कर सकता है? तो बच्चों कैनाई से तुमने इनडायरेक्टली गुड्स को एक्सेप्ट ही कर लिया, क्योंकि तुम वो राइट एक्सरसाइज कर रहे हो जो तुम वो कर रहे हो जो कौन करता है? ओनर करता है। यस और नो बच्चों? तो ओनर क्या मान लेगा, ये सेलर क्या मान लेगा कि तुमने ओनरशिप क्या कर ली है? एक्सेप्ट कर ली। इज दैट क्लियर टू एवरीवन? चल सो पहला, ये सारे रूल्स हैं। स्पेसिफिक गुड्स विच आर इन, कब जाएगा ये? जब क्या होगा? कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल होगा। अगर स्पेसिफिक गुड्स डिलीवरेबल स्टेट में नहीं है तो गुड्स किस में आने चाहिए? डिलीवरेबल स्टेट में। और किसको पता चल जाना चाहिए? बायर को। वेरी नाइस। स्पेसिफिक गुड्स जिसमें सेलर को कुछ करना है, क्या करने के लिए? असर्टेनमेंट ऑफ प्राइस करने के लिए। क्या होगा? यस, जब वो कुछ कर लिया है। कुछ मतलब वेइंग, मेजरिंग, टेस्टिंग। अनसर्टेन गुड्स, पहला गुड्स हैव टू बी, दूसरा अनकंडीशनल एप्रोप्रिएशन। कौन? सेलर विद द कंसेंट ऑफ बायर या फिर बायर विद द कंसेंट ऑफ सेलर। नेक्स्ट क्या है? बच्चे ये था टेलीब्रांड्स, ये चलता था पहले। अभी वो टेलीब्रांड्स जो मैंने फोन दवाई मंगाई थी ना बच्चों, टेलीब्रांड्स। हाँ, प्रॉपर्टी कब ट्रांसफर होगी? पहला, जब बायर क्या कर दे? अप्रूव कर दे। दूसरा, बायर कुछ ऐसा कर दे जो किसके अगेंस्ट है? सेलर के इंटरेस्ट के अगेंस्ट है, सेलर की ओनरशिप के अगेंस्ट है। तीसरा, जब बायर गुड्स को अपने पास क्या रखे, कितने टाइम तक? बियॉन्ड, अच्छा तीनों या तीनों में से कुछ भी एक, तीनों में से कुछ भी एक हो गया तो बायर को क्या मिल जाएगी? ओनरशिप। जब गुड्स कैसे भेजे गए हैं? सेल और अप्रूवल बेसिस। ठीक है। नेक्स्ट क्या है बच्चों? सेल ऑन व्हाट बेटा? कैश ओनली और रिटर्न। कैश ओनली और रिटर्न मतलब ओनरशिप कब जाएगी तुमको? सिर्फ एक ही केस में, जब तुम क्या करोगे बच्चों? जब तुम ओनरशिप क्या करोगे? ट्रांसफर करोगे। ठीक है। नेक्स्ट क्या है बच्चों? रिजर्वेशन ऑफ राइट टू डिस्पोजल। देखिए क्या है ये? राइट टू डिस्पोजल मीन्स राइट टू यूज द गुड्स अकॉर्डिंग टू द विश एंड विल ऑफ द पर्सन। विश और विल दोनों का मतलब क्या होता है? इच्छा। एंड जनरली राइट टू डिस्पोज ऑफ द गुड्स इज एक्सरसाइज्ड बाय होम बच्चों? ऑब्वियसली इस बॉटल को यूज करना है, बेचना है, फेंकना है, ये मैं डिसाइड करूंगा। एंड जनरली ये कौन एक्सरसाइज करता है? ओनर। इन सम केसेस द सेलर मे डिलीवर द गुड्स टू द बायर एंड मे स्टॉप द बायर फ्रॉम यूजिंग द गुड्स अंटिल, ऐसा भी हो सकता है। मतलब मैं आपको गुड्स का पोजीशन डिलीवर कर सकता हूं। मैं क्या कर सकता हूं बच्चों? आपको पोजीशन डिलीवर कर सकता हूं, लेकिन मैं क्या कर सकता हूं? हो सकता है मैं ओनरशिप अपने पास क्या कर लूं? रिजर्व कर लूं। राइट टू डिस्पोज, राइट टू मतलब मैंने आपको गुड्स का पोजीशन भेज दिया है। गुड्स का क्या दे दिया मैंने आपको? The seller may deliver the goods to buyer. In some cases, seller may deliver the goods to the buyer, but may stop the buyer from disposing or using of the goods. जब तक buyer क्या ना कर दे, कुछ कंडीशन फुलफिल ना कर दे। जैसे कि एक्सेप्टेंस ऑफ बिल ऑफ एक्सचेंज मतलब, अरे बिल ऑफ एक्सचेंज, प्रॉमिसरी नोट कि भाई मैं तेरे को ये गुड्स भेज रहा हूं, लेकिन ये गुड्स की ओनरशिप तेरे को कब मिलेगी? राइट ऑफ डिस्पोजल कब मिलेगा? जब तू इस बिल ऑफ एक्सचेंज को, चेक को क्या कर लेगा, या कैश को क्या, प्रॉमिसरी नोट को क्या कर लेगा? एक्सेप्ट करके पेमेंट दे देगा। तीसरा, पेमेंट ऑफ एंड इफ द बायर सेटिस्फाई लोडिंग और अनलोडिंग चार्जेस, मतलब कि भाई मैंने तेरे को गुड्स का पोजीशन तो दे दिया, लेकिन तू इसको ओनरशिप कब मिलेगी? ओनरशिप मतलब राइट ऑफ डिस्पोजल। अपनी इच्छा से गुड्स को यूज कर, मैंने पोजीशन दे दिया है, बट अपनी इच्छा से यूज करने का गुड्स कब राइट कब मिलेगा? जब लोडिंग या एंड इफ बायर सेटिस्फाई दीज कंडीशन द प्रॉपर्टी मतलब ओनरशिप इन द गुड्स विल बी ट्रांसफर्ड टू हिम। दिस इज ऑल्सो नोन एज व्हाट बेटा? कंडीशनल एप्रोप्रिएशन। व्हाट इज कंडीशनल एप्रोप्रिएशन? एप्रोप्रिएशन मतलब अलॉटमेंट। मैंने आपको गुड्स तो क्या कर दिए? अलॉट कर दिए, लेकिन अलॉटमेंट कंप्लीट है या शर्तों के साथ है? तो जब आप ये शर्तें, ये तीनों में से कोई भी एक शर्त या तीनों की तीनों शर्तें जब आप क्या करेंगे? अच्छा, ये तीनों शर्त होंगी या कोई एक होगी मेरे को नहीं पता, क्योंकि कोई किसको डिसाइड करना है? वो सेलर को डिसाइड करना है। इज दैट क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्या है बच्चों? पासिंग ऑफ रिस्क। इधर देखिए,
What is the general rule? As you all know, risk passes with the ownership. Yes or no? Risk passes with. So the one who is owner, जो बंदा गुड्स का क्या है, अगर गुड्स डिस्ट्रॉय हो गए तो रिस्क भी क्या होगा, वही बेयर करेगा। जनरल रूल है, हमेशा हम ये मानते हैं, इफ आई हैपन टू बी ओनर ऑफ दिस वॉच अगर आज फूट जाए, रिस्पॉन्सिबल कौन होगा, मैं होगा। बट इस रूल के थोड़े बहुत क्या है, एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन बोल दो, कुछ एक अपवाद है। तो जनरल रूल क्या है, ओनर ही जिम्मेदार है गुड्स के नुकसान के लिए। लेकिन एक्सेप्शन मतलब कुछ ऐसे पॉइंट्स भी हैं जो इस रूल के अंदर, मतलब ये रूल जहां जहां पे जनरल रूल एप्लीकेबल होता है, वहां पे लॉस का जिम्मेदार कौन होता है, गुड्स के डिस्ट्रक्शन का जिम्मेदार कौन होता है। जहां जहां पे ये जनरल रूल अप्लाई होता है, वहां वहां पे गुड्स के डिस्ट्रक्शन का रिस्पॉन्सिबल कौन होता है, ओनर। लेकिन एक्सेप्शन मतलब कुछ केसेस ऐसे हैं जो इस रूल के अंदर नहीं आते, मतलब कौन रिस्पॉन्सिबल नहीं होता, मींस इन सम केसेस ओनर इज नॉट लायबल फॉर लॉस। पहला, डिलीवरी नॉट मेड विद इन टाइम, लॉस कौन बेयर करेगा, अच्छा गुड्स डिस्ट्रॉय, लॉस कौन बेयर करेगा, डिफॉल्टर। कहने का मतलब ये था, मारुति वाले ने, मैंने कार खरीद ली, पैसा दे दिया, ओनरशिप मेरे हाथ में आ गई, मेरे नाम पे सब आरसी बुक भी आ गई, लेकिन डिलीवरी 2 घंटे के बाद है, 5 बजे डिलीवरी। कितने बजे, तो मारुति के शोरूम में मैं गया 5 बजे, किस लिए, क्या लेने के लिए, ओनर कौन बन चुका है, मैं बन चुका हूं। मैं कार लेने के लिए गया, मैंने कार की चाबी मांगी, उन्होंने बोला कि नहीं सर, कार थोड़ी देर में आएगी, कार अभी है नहीं। 5 बजे गया था, 6 बज गया, 7 बज गया, 8 बज गया, 9 बज गया, 10 बज गया। 10 बजे पता चलता है कि गाड़ी में आग लग चुकी है। ना हु इज द ओनर, लॉस के लायबल कौन है, मुझे नहीं पता कौन है, बट मैं नहीं हूं, जिसने डिफॉल्ट किया, जिसके डिफॉल्ट के चलते डिलीवरी क्या हुई है, लेट हुई है, ही इज लायबल। मतलब ओनर इस केस में लायबल क्यों नहीं है, ओनर लायबल बिकॉज देयर इज अ डिले इन द डिलीवरी। दूसरा, बिली कौन होता है, एक मिनट, मैं गुड्स का, ये पेन का ओनर मैं हूं, नहीं ये पेन नहीं, छोड़ दो, एग्जाम्पल चेंज करते हैं। इस रिमोट कौन, इसका ओनर मैं हूं। क्या होता है, कई बार जो अपन बोलते हैं ना, अपना एनर्जी वहां जाता है, और जहां अपना एनर्जी आता है वो चीज होता है। सो इसलिए तो मैं एग्जाम्पल भी मैं काफी चेंज कर रहा हूं अपने एग्जाम्पल्स। सो व्हेन आई से दिस पेन को टूट गया, तो मेरा एनर्जी कहां जा रहा है, चलो बच्चों। सो ये पेन, ये ग्लास, और कुछ तो नहीं है, तो ये ग्लास का ओनर मैं हूं। सपने बोलता है सर, सपने का बोलने का स्टाइल पता है कि नहीं, सर प्लीज कर दो सर। तो सपने मेरे से बोलता है सर मेरे को ग्लास दे दो सर प्लीज सर, दारू पीना है सर, आज ग्लास नहीं है घर पे। मैं ठीक है लेके जा, मैं लेंगे अच्छे से यूज करना, तो लेके चला गया। ओनर कौन है ग्लास का, पोजेशन किसके पास है। अब ये ग्लास अगर डैमेज होता है, नेचुरली डैमेज होता है, दारू के बदले दारू डाल दिया, बट दारू से नहीं पाया, चूने लगी दारू, नेचुरली खराब हुआ है, हु इज रेस्पॉन्सिबल, ओनर। बट स्वप्निल का उस दिन ब्रेकअप हो गया। अब ब्रेकअप में इसने इतना फेंका इस ग्लास को, इतना फेंका कि ग्लास अपने आप क्या हो गया बच्चों, दम तोड़ दिया ग्लास ने, नहीं सह पाया बच्चों इसके सितम, इसके जुलम। क्या होगा, हु इज रेस्पॉन्सिबल, बेली मतलब जिसको गुड्स एक स्पेसिफिक काम के लिए दिए। सो हु विल बी रेस्पॉन्सिबल, बेली। इज दैट क्लियर टू एवरीवन बच्चों, एक बार ये रीड कर लेना। कल मिलते हैं बच्चों, कल